Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. हे गाइस, गुड मॉर्निंग गाइस। आज का जो हमारा प्लान है वो मुंबई से 60 किलोमीटर दूर है एक फोर्ट है, करनाला फोर्ट करके। फोर्ट को एक्सप्लोर नहीं करने वाला है, कोई हिस्टोरिकल व्लॉग नहीं है। सिर्फ वहाँ पे जाके मुझे ड्रोन फ्लाई करना है। तो उसकी हाइट है अराउंड 1000 फीट और आज हम 1000 फीट के ऊपर ड्रोन फ्लाई करेंगे। एक्साइटमेंट बहुत है। कार से जा रहा हूँ, अशोक में क्यों बाहर नहीं निकल रहा है, उसके पीछे क्या रीजन है, मैं वहाँ पे जाके आपको आराम से एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन आज हमारे साथ है चिन्मय, ब्रिज के नीचे से ड्राइव कर रहा है विनीत, और आज हम रेस्ट कर रहे हैं, आज हम व्लॉगिंग करेंगे। तो टाइम हुआ है अराउंड 7:45 और हमें वहाँ पे जल्दी से जल्दी पहुँचना है। आप इमेजिन कर सकते हो, समर चालू है और हमें 2 आवर्स की ट्रैकिंग करनी है। उससे ज़्यादा भी हो सकती है बिकॉज स्टेमिना ज़ीरो है। फर्स्ट टाइम ट्रैक कर रहा हूँ और अपने चैनल पे व्लॉग ला रहा हूँ। ट्रैक वाला व्लॉग है, एडजस्ट कर लो। पता नहीं है मैं कैसे बनाऊंगा, कितनी अच्छी तरीके से एक्सप्लोर करूंगा, लेकिन इतना कह सकता हूँ यार, व्लॉग देख के मज़ा आएगा। चलो गाइस, जो सामने हमें माउंटेन दिख रहा है वो है करनाला फोर्ट, और सबसे मेन थिंग है कि यहाँ से उसकी हाइट बहुत लग रही है। तो गाइस, हम फाइनली यहाँ पे पहुँच चुके हैं और मुंबई से ज़्यादा दूर नहीं है यार, तो बहुत जल्दी आ गए यहाँ पे। हार्डली एक 1 आवर में हम लोग आ गए। और आप जो मेरे पीछे ये देख रहे हो, ये जगह है पार्किंग के लिए। ये मेन एंट्रेंस है, यहाँ पे कुछ बुकिंग ऑफिस वगैरह है। ओके, तो मैं आपको ये कह रहा था कि जब मैं ट्रैक कर रहा हूँ, मतलब जब मैं फोर्ट पे गया हूँ, तो मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ी है वाटर बॉटल की। और यहाँ पे ये जो करनाला फोर्ट है, उसके सामने ही यहाँ पे एक होटल है। तो यहाँ पे अभी नाश्ता एंड वाटर। अगर आप यहाँ पे आते हो तो यहाँ पे टाइगर वगैरह बहुत है। देखो मेरे सामने ही एक है। तो गाइस, ये होटल है और होटल के पीछे ये हमें बहुत अच्छी लोकेशन दिखाई दी। तो अभी हम वहाँ पे जाएंगे और लोकेशन के मज़े लेंगे। तो ये देखो यार, ब्रिज, फ़ोटोशूट बहुत अच्छी तरीके से हो सकता है यहाँ पे। और वहाँ पे हमें जाके बैठना है। ऐसा लगता है ना यार, ऐसी लोकेशन जब मिलती है ना, तो ऐसा फील होता है कि वहाँ पे जाए, शांति से बैठे और मस्त है कि लैपटॉप ओपन करके अच्छी खासी वीडियो की एडिटिंग करे। बहुत मज़ा आएगा यार इतने पीस वाले प्लेस पे एडिटिंग करने में। आपको पता है ना, मुंबई और पीस, ये दोनों का दूर दूर तक रिलेशन नहीं है। जब बाहर निकलते हैं और ये दोनों चीज़ें एक साथ मिलती है, पगला जाते हैं हम, समझे। अभी 2 मिनट व्लॉगिंग को रोक के थोड़ी पेट पूजा करते हैं। पेट पूजा करने के बाद वाटर बॉटल लेंगे, थोड़ी एनर्जी लेंगे और ऊपर जाएंगे फोर्ट पे। बहुत दिनों के बाद मिसल पाव ट्राई कर रहा हूँ। और मुंबई से जब हम लोग बाहर आते हैं तो यार ऐसी रट लगा के नहीं चलता है कि हमें एक अच्छा फूड चाहिए। जो फूड मिलता है उसमें मांडुली करने की और अपना काम करने का। नाश्ता फिनिश हुआ है और टाइम हुआ है 9:30। एंट्री तो कर ली है अंदर और यहाँ पे आप देख सकते हो रसीट्स, बहुत सारे रसीट्स लिए हैं। कैम यूज़ करने के 100 रुपीज़, दैन कार पार्क करने के 100 रुपीज़ एंड पर्सन के 35 ना, और पर्सन 35 रुपीज़। तो बैग चेक करवाते हैं यहाँ पे। आप देख सकते हो यहाँ पे हमें बैग चेक करनी है और आगे जाना है। यहाँ पे एक बहुत अच्छी चीज़ हमने नोटिस की कि यहाँ पे जो एंट्री है वहाँ पे अगर आप वाटर बॉटल ऊपर लेके जाते हो तो आपको डिपॉजिट देना पड़ता है। और ये बहुत अच्छी थिंग है बिकॉज ऐसी हिस्टोरिकल प्लेसेस है ना, वहाँ पे थोड़ा चार्ज होना ही चाहिए, नहीं तो वो क्लीन नहीं होती है। तो ये है एंट्री वाला बोर्ड। तो हम अभी आ गए अंदर। आज का टोटल जो व्लॉग है ना, वो टोटल व्लॉग हम नेचर के साथ शूट करने वाले हैं और हमें तो नेचर बहुत पसंद है यार। तो आज का व्लॉग बनाने में बहुत मज़ा आने वाला है। और सबसे मेन थिंग, हम 1000 फीट के ऊपर ड्रोन फ्लाई फर्स्ट टाइम करने वाले हैं। टाइम हुआ है 9:45 और हमने अभी फोर्ट की ट्रैकिंग स्टार्ट किया। और उन्होंने कहा कि आप 1.5 घंटे में ऊपर पहुंच सकते हो, लेकिन हमने काउंट किया है कम से कम 2 आवर्स बिकॉज हम में से कोई प्रोफेशनल ट्रैकर नहीं है और फर्स्ट टाइम मैं भी खुद ट्रैक कर रहा हूँ। विनीत को थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है, लेकिन पता नहीं है कितना टाइम जाएगा। बैंड बजने वाली है, ये तो सच है।
ये जो प्लेस है ये एक्चुअल में फेमस फोर्ट से ज़्यादा बर्ड सेंचुरी के लिए है। और अभी 9:45 हुआ है तो भी थोड़ी थोड़ी धूप लगने लगी है, तो मैं समझ सकता हूँ कि आज 1 या 2 बजे हमारी क्या बैंड बजने वाली है। और यहाँ पे जो बर्ड का जो साउंड आ रहा है वो सच में बहुत ऑसम साउंड है। और मतलब मुंबई के ट्रैफिक में जो हमें गाड़ी का आवाज़ सुनाई देता है उससे तो बहुत अच्छा है यार। अच्छा नहीं कह सकते, बहुत अच्छा। एक छोटी सी गड़बड़ी हो गई है, यहाँ पे 2 रोड है और हम कंफ्यूज हो रहे हैं कि फोर्ट के लिए कौन सा रोड है। ये जो मेरे पीछे आप देख रहे हो 2 रोड है, एक है थोड़ा कच्चा वाला रोड और एक थोड़ा पक्का वाला रोड है। तो बेटर है कि विनीत वहाँ पे पूछ के आने वाला है कि एग्जैक्ट कौन सा रोड जाता है ऊपर फोर्ट के लिए। थोड़ा छाँव में रुकते 2 मिनट। कौन सा रोड जाता है यार? ये ओके, तो कच्चा वाला रोड नहीं जाता है, जो पक्का वाला डांबर वाला रोड है वही हमें ऊपर लेके जाएगा, ऊपर मतलब फोर्ट पे लेके जाएगा। बर्ड का आवाज़ सुनाई दे रहा है, सुनो। इस आवाज़ के ऊपर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट आनी चाहिए कैसे लगा। फोर्ट जाने के लिए जो रोड है वो पीछे है, तो अभी हम सबसे पहले बर्ड सेंचुरी देख लेते हैं। अलग अलग टाइप के बर्ड्स है यहाँ पे, पिकॉक वगैरह। मैं आपको सारे बर्ड्स दिखाता हूँ। बुरा लगता है कि बर्ड को पिंजरे में देखना, लेकिन बहुत ब्यूटीफुल बर्ड है। ये दोनों नमूने तो फ़ोटो में जुड़ चुके हैं यार, कब से देख रहा हूँ। खिचिक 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 फ़ोटो निकाल रहे हैं, तो चलो पहले बर्ड देख लेते हैं। मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि आज के व्लॉग में आप जितने सिनेमैटिक शॉट्स देखने वाले हो उनमें से 80% शॉट्स ये दोनों नमूने के रहने वाले हैं। एक ये अपना चिन्मय भाई और एक विनीत। गाइस यहाँ से स्टार्ट होगा करना फोर्ट के लिए ट्रैकिंग और कुछ नहीं, अभी ट्रैक करना है। और यहाँ पे हम टाइम देख लेते हैं, बिकॉज हम हमने जब टाइम देखा था तो 9:45 हुए थे और बीच में हमें बहुत टाइम गया वो बर्ड सेंचुरी देखने के लिए। टाइम हुआ है 10:10 हुए हैं और अभी हमने ट्रैकिंग स्टार्ट की है। यहाँ से आगे 1.5 घंटा लगता है ऐसे कहा है, लेकिन हमने काउंट किया है 2 आवर्स। हमारी गैंग फ़ोटोशूट कर रही है और क्यों ना करे यार, बहुत अच्छी प्लेस है। अगर आपको फ़ोटोशूट करना है और आपको मुंबई से नज़दीक वाली प्लेस चाहिए जहाँ पे बहुत अच्छा नेचर है और बहुत अच्छे अच्छे लुक्स है, तो आपके लिए ये प्लेस बहुत अच्छी है। तो चलो फोर्ट पे जाते हैं। बारिश में यार एकदम मस्त लगता होगा यहाँ पे। ओह सामने देख, लोकेशन देख। हमने अभी फोर्ट का 5% भी रोड कंप्लीट नहीं किया है और वो झाड़ी के पीछे आप देख रहे हो, डोंट नो दिखाई दे रहा है नहीं आपको, वहाँ पे फोर्ट है। मतलब हमें कम से कम और 1.5 घंटा तो चलना है, आराम से चलना है। और सबसे मेन थिंग है बेचारा विनीत, हमें वाटर बॉटल कैरी करनी थी ऊपर और किसी के भी बैग में जगह नहीं थी। विनीत के पीठ पे एक तो कैमरा बैग है और उसमें सारी कैमरा की एसेसरीज है और उसके बावजूद वो वाटर बॉटल कैरी कर रहा है। मैंने आपको कहा था ना मुझे ट्रैकिंग की बिल्कुल भी आदत नहीं है, तो आज व्लॉगिंग प्लस ट्रैकिंग, लेकिन मज़ा आएगा। 25% हमने ट्रैकिंग कंप्लीट की है और 75% जाना है। और बीच बीच में ऐसे स्टॉप है जहाँ पे हम बैठ के थोड़ी रेस्ट कर सकते हैं। विनीत, चिन्मय कैसे लग रहा है? मस्त। चिन्मय थक गया, मैं भी। समर और ट्रैकिंग, मैं और चिन्मय थोड़ा बहुत तो थक गए, लेकिन विनीत को कुछ भी थकान नहीं महसूस हो रही है। तो चलिए दर्शकों, हम लोग विनीत से अपनी राय लेते हैं कि विनीत साहब आपको ये ट्रैकिंग कैसे लग रही है
और इसमें कितना मज़ा आया है और इसमें बहुत मजा आ रहा है। और हमारे क्वेश्चन खत्म नहीं हुए हैं। यहाँ पे पूछो। समर में ट्रैकिंग करना चाहिए या वही बता रहा हूँ, रेनी सीजन में ट्रैकिंग समर करना और चाहिए? ट्रैकिंग का जो कॉम्बिनेशन मिला है आज, वो बहुत ही अच्छा है। मज़ा आएगा। देखो, आप अगर फैटी हो और आपको हाँ। 3-4 किलो कम करने हैं तो आप अभी नहीं, मई में यहाँ पे ट्रैकिंग के लिए आइए। और ट्रैकिंग का टाइमिंग मैं आपको बता देता हूँ, और वो टाइमिंग रहेगा दोपहर के 2 से 5। सुबह से 10 से 2 करके तो भी चलेगा। 3-4 किलो तो खत्म हो जाएगा ना लोगों का, खत्म हो जाएगा। 3-4 किलो तो कम हो जाएगा। मेरा भी अंदर और विनीत कह रहा है कि इसके आगे हमारी ट्रैकिंग ईजी होगी, तो ये है हमारी ईजी ट्रैकिंग। गाइज़, मैं आपको इंसानियत के नाते एक चीज़ बताता हूँ, जितने भी यूट्यूबर हैं जो ट्रैकिंग के व्लॉग्स बनाते हैं, अगर आपको उनका टाइटल ट्रैकिंग से रिलेटेड लगता है तो बिना सोचे सब्सक्राइब कीजिए, बिकॉज सच में बहुत फटती है यार ट्रैकिंग करते हुए। हम तो मोटो व्लॉग्स बनाते हैं, हमें आदत नहीं है, लेकिन जितने भी ट्रैकिंग वाले यूट्यूबर हैं सबको आदित्य व्यूअल की तरफ से सैल्यूट। और कुछ नहीं, थम्स अप गाइज़, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो। 50% फोर्ट कंप्लीट किया है और बीच में वाटर ब्रेक लिया है। तीनों भी बहुत थके हैं और विनीत कुछ अपनी ट्रैकिंग की स्टोरीज़ बता रहा है। विनीत एक्चुअली नॉर्मली ट्रैक्स करते रहता है, तो विनीत अपनी कुछ ट्रैकिंग की स्टोरी बता रहा है। विनीत थका हुआ है। जितना सोचा था, मैंने सोचा था कि नॉर्मल फोर्ट रहेगा, हम लोग आराम से 1-आधा-पौना घंटे में ऊपर चले जाएंगे, थोड़ा टाइम लगने वाला है ये तो पता था, लेकिन ये फोर्ट इतना थकाएगा ये नहीं पता था। आई थिंक हम लोग ज़्यादा थके बिकॉज समर चालू है। 50% फोर्ट और कंप्लीट करना है। चिन्मय रेडी? यस। यहाँ पे यस बोल रहा है, चढ़ना स्टार्ट करने के बाद रोने वाला है। गाइस, लास्ट स्टेज बाकी है और टाइम हुआ है 11:45। धूप से थोड़ी हालत ख़राब हो चुकी है, लेकिन कैसे भी करके हमें अभी वहाँ पे पहुँचना है और ड्रोन शॉट्स लेने हैं। हाँ, लाइक बनता है यार ब्लॉग को। हे गाइस, फाइनली हम कर्नाला फोर्ट पे पहुंच चुके हैं और यहाँ से फोर्ट हार्डली 100 मीटर रहेगा। जो आप देख रहे हो ये वो फोर्ट है और यहाँ पे अभी हम ड्रोन फ्लाई करेंगे। हम फोर्ट के टॉप पे नहीं जा रहे हैं, जो सच है वो सच है, हमारी लगी पड़ी है, बहुत ज़्यादा धूप है और एनर्जी डाउन हो चुकी है। तो ड्रोन शॉट्स देख लो, चलो।
गाइस फाइनली हम नीचे आ चुके हैं और आज का ट्रैक मैं कभी नहीं भूल सकता बिकॉज जो थकाया है इस ट्रैक ने, दोनों को पूछो बहुत थक गए तीनों भी। और एक चीज़ तो हम यहाँ से सीख के जाएंगे कि समर में ट्रैक नहीं करना है, लेकिन मुझे ये चीज़ पता थी कि आज हम थकेंगे, समर है तो ट्रैकिंग और समर एक कॉम्बिनेशन गलत कॉम्बिनेशन है। लेकिन मुझे ड्रोन फ्लाइंग भी करना था और बहुत दिनों से मैं ऐसे सोच रहा था कि मुझे कर्नाला फोर्ट देखना है, कर्नाला फोर्ट देखना है। आज ख्वाहिश पूरी हो गई और ऐसी पूरी हो गई कि मैं कभी ज़िंदगी में नहीं भूलूंगा। अगर मुझे किसी ने पूछा कि कर्नाला फोर्ट कैसा है तो मैं एकदम आराम से डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा। तो यहाँ पे एक छोटा सा कैंटीन है और एक मतलब होमली फूड मिलता है, तो यहाँ पे हम कुछ लाइटली फूड ट्राई करेंगे और उसके बाद खाएंगे, ट्राई नहीं करेंगे, खाएंगे और उसके बाद मुंबई के लिए निकलेंगे। और ये दादी जी है जो फूड लेके आई। तो आज हमने ऑर्डर की है वेज थाली जिसमें हमें मिलेगा चपाती, छोले की सब्जी, दाल एंड चटपटा पापड़। पापड़ चटपटा नहीं होता ना, कुरकुरा होता है, कुरकुरा होता है, चटपटा नहीं होता है। गाइस हमारे आज के व्लॉग में इतना ही। अगर आपको ये आज का व्लॉग पसंद आ रहा होगा तो यार वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बस बाकी कुछ नहीं। मिलता है नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय बाय, टेक केयर। I like to love you every day. I like to love you, love you. I like to love you, love you. If I may, if I may. I like to love you.